بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگو، عزیز بھائیو اور امت مسلمہ کے مقدس مول بہنوں، اس وقت عالم اسلام پر اور امت اسلامیہ پر جو احوال ہیں، ان احوال میں کسی اور موضوع پہ بات کرنے کا جی بھی نہیں چاہتا. یہ جو حالات امت پر آئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ایک وجہ بتائی. حضرت ثوبان ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہنے لگے یا رسول اللہ، اپنی صلاۃ والسلام کی روایت نقل فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک وقت مسلمانوں پر ایسا آئے گا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف ایک دوسرے کو ایسے بلائیں گے جیسے دسترخوان پر کھانے کے لیے بلایا جاتا ہے. ایک وقت ایسا آئے گا کہ کفار، اسلام دشمن قوتیں مسلمانوں کے خلاف ایک دوسرے کو ایسا اکٹھا کریں گی اور ایسے اکٹھے ہو کے ان پہ حملہ آور ہوں گی جیسے دسترخوان پر دعوت کے لیے لوگوں کو بلایا جاتا ہے. حضرات صحابہ رضوان اللہ اجمعین جس مبارک ماحول سے گزر رہے تھے، انہیں یقین نہیں آیا، لیکن نبی کی بات پر ایمان لے آئے. سوال کر ڈالا، کہنے لگے یا رسول اللہ، وَمِن قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ، کیا اس وقت ہماری تعداد تھوڑی ہوگی؟ بہت تھوڑی ہوگی، بہت ہی تھوڑی ہوگی، اس لیے کہ ابھی تو ہم 313 تھے اور مقابلے پہ ایک مسلح فوج تھی، اور کیسی رسوا ہو کر گئی ہے. کیا اس وقت 313 بھی نہیں ہوں گے؟ اتنے سورما مقابلے پہ آئے تھے اور ایک منظم فوج تھی، ہم تھے بھی نہتے، سامان حرب اور جنگ کے آلات بھی ہمارے پاس تھوڑے سے تھے، گنتی میں ہم 313 تھے، تو کیا اس وقت جب مسلمانوں کو کفر اور کفار کھانے کو طرح دوڑیں گے اور ان پر جھپٹیں گے، تو کیا مسلمانوں کی تعداد تھوڑی ہوگی؟ وَمِن قِلَّةٍ نَحْنُ يَوْمَئِذٍ، کیا مسلمانوں کی تعداد تھوڑی ہوگی؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نانا تعداد تو بہت ہو، تعداد تو بہت ہو، لیکن انتم کا غثاء السیل، لیکن تمہاری حیثیت ایسی ہوگی جا
जैसे सैलाब के ऊपर आने वाले तिनके, उन तिनकों का तो अपना कोई वजन नहीं होता, वो तो सैलाब के भाव में बहते चले जाते हैं ना। तादाद तो तुम्हारी बहुत होगी लेकिन तुम्हारा वजन कोई नहीं होगा, तुम्हारी कोई अपनी हैसियत नहीं होगी। तुम्हारी कोई अपनी हैसियत नहीं। एक साहब ने बहुत अच्छा लिखा कि पहले अब तक तो हम बचपन से ये बात सुनते आ रहे थे कि फलस्तीन मकबूजा इलाका है, अब पता लगा फलस्तीनी तो आजाद हैं, बाकी 57 मुल्क ऐसे हैं जो मकबूजा हैं। वो तो आजाद, अब पता लगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम का गुसा इस सईद, जैसे सैलाब के ऊपर वाला कचरा होता है, तिनके होते हैं, वो दरिया के और उस सैलाब के रो में बह रहे होते हैं, उनका अपना कोई वजन नहीं होता, जिधर सैलाब जा रहा है वो भी उधर ही जा रहा है। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे दुश्मन के दिलों में तुम्हारा रोब नहीं रहेगा और तुम्हारे दिलों में वहन पैदा हो जाएगा, तुम्हारे दिलों में वहन पैदा हो जाएगा। या रसूल अल्लाह, ये मल वहन, ये वहन क्या चीज होती है, ये वहन क्या चीज होती है? तो आप पर सलातो वसलाम फरमाने लगे हुब्बु दुनिया, तुम पर दुनिया की मोहब्बत गालिब आ जाए। बाल बच्चे, औलाद, कारोबार, माशरा, माश, मईशत, घर, स्टेटस, ऐशो इशरत, तुम पर दुनिया की जिंदगी गालिब आ जाए, दुनिया की मोहब्बत गालिब आ जाए। और जब दुनिया की मोहब्बत गालिब आएगी, वकराहियतुल मौत, तुम्हें मरने का जी नहीं चाहे, तुम मौत से डरने लग जाओ, तुम बुजदिल बन जाओ, तुम्हारे पाँव में गुलामी की जंजीरें बांधना आसान हो जाएगा, तुम्हें गुलाम बनाना आसान हो जाएगा, तुम्हारे अंदर दुनिया की मोहब्बत गालिब आ जाएगी। वकराहियतुल मौत, मौत से नफरत होगी और फरीजा जिहाद छूट जाए। दीन तो वो मजहब, हमारा दीन तो वो है जिसमें जैसे नमाज फर्ज है, जैसे जक़ात फर्ज है, जैसे हज फर्ज है, जैसे रोजे फर्ज हैं, ऐसे में इसमें एक फरीजा जिहाद भी है कि जब मुसलमानों के जमीन पर कोई काफिर कब्जा करे तो फिर मुसलमानों पर जिहाद फर्ज हो जाता है, वो काफी ना हो जाए तो दूसरे मुसलमानों पर भी फर्ज हो जाता है, अगर वो भी काफी ना हो तो ये सिलसिला पूरे आलम इस्लाम पे फर्ज हो जाता है। लेकिन आज पूरी दुनिया में मुसलमानों में कोई एक क़यादत जिसको अपने ईमान पर यकीन हो, अपने अकीदे पे यकीन हो और उसके अंदर ये जुर्रत और शुजात हो और उसके अंदर जिहाद की रूह हो, नहीं मिलती। नतीजा ये है कुफर इकट्ठा है और मुसलमान आज बेसहारा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदियों साल पहले बता दी बात कि तुम्हारी पस्ती और तुम्हारी बेबसी की वजह यह हो। वरना कहां सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, सुभान अल्लाह,
मिस्र के सरबरा थे, नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ से मिस्र के जिम्मेदार थे, वो भी तो मुसलमान थे, और वो बैतुल मकदस मुसलमानों के लिए मुकद्दस जगह थी, उसने आजाद की थी। लेकिन ये फरीजा छूटा, अकीदे पे ईमान कमजोर हुआ, अल्लाह की जात पे भरोसा खत्म हुआ, दुनिया की ताकतों को खुदाई दे दी कि खुदा ये जैसे मर्जी कर ले। इतना खौफ, इतना डर, जैसे दुनिया में खुदा है ही नहीं, यही खुदा है। إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوه وخافوه إن كنتم مؤمنين। अल्लाह करीम कह रहे हैं शैतानी ताकतें अपनी शैतानी ताकतों की ताकत से तुम्हें डराएंगी, शैतानी ताकतें तुम्हें कुफार की ताकत से डराएंगी, फला तखाफूहू ईमान वालों तुम उनसे न डरना, वखाफूनी मुझसे डरना, इन कुंतुम मुमिनीन अगर ईमान वाले। ताकत का महवर और मरकज तो अल्लाह की जात है, ताकत तो उसके पास है। जब भी दुनिया में मुसलमानों ने अल्लाह की खातिर ईमान के साथ इस फरीजे को अदा किया, अल्लाह की मदद आई। कोई सोच सकता था कि हमारे पड़ोस में जब वो आया था अपनी ताकत के साथ, पहले रूस आया था और कैसे रुसवा होके गया, फिर दुनिया की दूसरी ताकत आई, कहा एक हफ्ते की बात है, एक हफ्ते की बात है। लेकिन वो लड़ने वाले अल्लाह के सहारे पे लड़ते रहे, वो दुनिया ने क्या देखा। तो मेरे अजीजों, उसी अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि खलीज का ये गंद और ये नहूसत और ये गंदगी इंशाअल्लाह उन मुसलमानों की कुर्बानी और शहादतों की बरकत से हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी, अल्लाह की रहमत से। क्या भाई, देर सवेर होती रहती है, लेकिन अल्लाह का वादा है इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। वरना कोई सोच भी सकता था कि जो साथ कई दिहाइयों से एक जेल नुमा रियासत में जिंदगी गुजार रहे हैं, वो इतनी बड़ी मादी ताकत का मुकाबला कर भी सकते हैं, लेकिन आज 15-16 दिन होने वाले हैं उस मुतकब्बिर और उस गुरूर रखने वाली रियासत को जमीन पे आने की हिम्मत नहीं। बुजदिलों की तरह बच्चों पे वार कर रहा है, औरतों पे वार कर रहा है, मरीजों पे वार कर रहा है, शिफा खानों पे वार कर रहा है। तो मेरे अजीजों, ये जो इस वक्त हालात हैं, ये वही हालात हैं, और उन हालात की वजह कि आज जो इतनी बड़ी मुसलमानों के पास ताकत है, जिसके पास इतनी सल्तनतें, इतना वसाइल, इतनी अस्करी ताकतें, इतनी मादी वसाइल और ऐसी जबरदस्त खित्ते जो अल्लाह ने इन्हें दिए, अलजज़ायर से लेकर इंडोनेशिया तक एक जंजीर बनी हुई है, समुंदर, दरिया, जमीन के खजाने, अफरादी ताकत, लेकिन क्या नहीं है, जज्बा नहीं, ईमान नहीं।
अल्लाह ताला से मुलाकात का शौक नहीं है। ये सारी चीजें बेअसर हो गई, ये सारी चीजें बेअसर हो गई और निहत्ते मुसलमान अल्लाह का ये फरीजा लेकर खड़े होते हैं, अल्लाह अपनी कुदरत दिखा देता, अल्लाह ताला अपनी मदद दिखाते। जब कुरान नाजिल हुआ तो सूरह अनफाल में कुरान की एक आयत नाजिल हुई, फरमाया वल्लदीन कफरू बादहुम औलियाउ बाद, काफिर लोग एक दूसरे के मददगार हैं। इल्ला तफालूहु, मुसलमानों अगर तुम एक दूसरे के मददगार न बने, तकुन फितनतुन फिल अर्ض व फसादुन कबीर, फिर दुनिया में बड़ा फितना होगा, बड़ा फसाद। जब ये आयत नाजिल हुई उस वक्त मुसलमानों की तादाद 500, दूसरी मरतबा मर्दम शुमारी हुई तादाद 700, तीसरी मरतबा मर्दम शुमारी हुई तादाद 1200 या 1500, और कुरान उनसे खिताब करके क्या कह रहा है, अगर तुम इकट्ठे हो गए और तुम्हारी वहदत ईमानी हो गई और इस्लाम की बुनियाद पर तुम एक हो गए तो तुमने दुनिया में फसाद का रास्ता बंद कर दिया, तुमने दुनिया से फितने खत्म कर दिए, और अगर तुम ऐसा न किया और कुफर एक हो गया फिर दुनिया में फितने हो गए। और एक बहुत बड़ा फितना यह होता है फिर कि कुफर का गलबा होता है। जब दुनिया में कुफर गालिब आता है और ये फितना दुनिया में होता है तो मुसलमानों की औलादें भी मुर्तद हो जाती है। मुसलमानों की औलादें भी मुर्तद हो जाती है, मुसलमान भी अफकार के लिहाज से, सोच के लिहाज से, फिक्र के लिहाज से, नजरियात के लिहाज से मुसलमान नहीं रहते। कुफर का गलबा, जराए अबलाग उनके पास, मालूमात के सारे जराए उनके पास, मुसलमानों पर फितना। तो तालीम क्या दी, तुम एक हो जाओ, तुम इकट्ठे हो जाओ, तुम एक हो जाओगे ईमान के नाम पर और एक दूसरे के लिए सहारा बनोगे तो अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ हो। ये बात अल्लाह ने जब कुरान नाजिल हो रहा था उस वक्त फरमाई। आज देखिए, कुफर एक हो जाता है, मुसलमान एक नहीं होते। कहीं काफिर के मुल्क पे हमला करो, देखो सब एक हो जाएंगे, लेकिन मुसलमानों पे हमला आवर हो ये तकसीम हो जाते। बदकिस्मती से मुसलमानों पर ऐसे लोग हैं जो उन्हीं के करिंदे, जो उन्हीं के नुमाइंदे। हमारी बदामालियां, हमारी बदामालियों का नतीजा कि जिन्होंने आज मुसलमानों को आपस में तकसीम कर रखा है मुल्कों के लिहाज से, जोग्राफी लिहाज से, जबानों के लिहाज से, वतन के लिहाज से, फिरकों के लिहाज से, तकसीम दर तकसीम। और दुश्मन की साजिश चल रही है। अगर कोई ये समझता है कि इससे हमारा क्या सरोकार, वो उनका मामला है। तो मेरे अजीजों, बात यह है कि बैतुल मुकद्दस और बैतुल मकदस तो हमारा भी क़िबला है,
तीसरा बड़ा हरम है, तीसरा बड़ा हरम नबियों का मस्कन है। प्यारे नबी ने नबियों को इमामत वहां फरमाई, बेशुमार नबियों की पैदाइश वहां हुई, मुसलमानों का पहला किबला वही रहा। आज भी तीसरे नंबर पे जहां नमाज पढ़ने की सबसे ज्यादा फजीलत है वो वही है। उस मुकद्दस जगह की तहफ्फुज़, हिफाजत, तकद्दस बरकरार रखना ये तो हर मुसलमान की जिम्मेदारी थी। वो तो बहादुर माओ की औलाद है, बल्कि वहां की तो माएं भी बड़ी बहादुर हैं, बल्कि वहां तो वहां के बच्चे भी बड़े बहादुर हैं। उनका हौसला देखिए, उनकी साबित कदमी देखिए, उनकी हिम्मत देखिए, तो ऐसा लगता है साहबा का खून इनके अंदर। जख्म है, शहादत है, जिस्म के टुकड़े हैं, घर गिड़ी हुई है, और कहते हैं हमारा अल्लाह हमें काफी है। सुभानअल्लाह। कहते हैं अल्लाह हमें काफी है। और शिकवे नहीं, शिकायत नहीं, उनके तो कलिबात ये है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें इस अजीम काम के लिए चुन लिया, तो ये कहते हैं हमें इस बड़ी कुर्बानी के लिए हमारा इंतखाब फरमाया अल्लाह ने, उनके तो जज्बात ही है। हौसला देखें, ईमान देखें। और ये बात अल्लाह ने भी फरमाई है, फरमाया जब ईमान होता है और बातिल की तरफ से कुव्वत और ताकत मुकाबले पे आती है तो ईमान वालों का ईमान और बढ़ जाता है। वज़ादहुम ईमाना, ईमान और बढ़ जाता है। उनकी इस वक्त कैफियत यही है। आज इस बच्ची का मैं पढ़ रहा था, वो कहने लगी किसी को क्या पता कि यहां की जमीन पर अल्लाह के फरिश्तों के आने की वजह से हमारे दिलों में कितना सुकून है। इस जमीन पर, इस शुहदा के लाशों पर और यहां के जख्मियों पर अल्लाह के फरिश्तों के आने की वजह से हमारे दिलों में कितना सुकून है, और इस फिजा में हमें कितना इत्मीनान है। दुनिया हो क्या पर, ये सारी वो बातें हैं जिसका तज़किरा अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि जब तुम अल्लाह के रास्ते में रहोगे तो अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ, अल्लाह के फरिश्ते तुम्हारे साथ। वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह रमा, तुमने नहीं मारा बल्कि अल्लाह ने मारा। हाथ तुम्हारे चले हैं लेकिन हकीकत में अल्लाह ने मारा है। वो अल्लाह की मदद और नुसरत आंखों से देखते, वरना तो इस कैफियत के अंदर भाग जाते ना, और भागने के रास्ते भी उनके पास मौजूद है। दुश्मन कहता भी है कि यहां से भाग जाओ, मौके भी दे रहे हैं, लेकिन क्या चीज है वो? वो ईमान है। वो अल्लाह के इस फरीजे पे खड़े हैं तो अल्लाह की मदद और नुसरत आंखों से देख रहे हैं। वरना आज के मादी दुनिया के लिहाज से कोई आदमी सोच सकता है कि इतनी बड़ी ताकतों से ऐसे निहत्ते मुसलमान मुकाबले पे आ जाए और हिम्मत और हौसले के साथ कई कई दिनों से खड़े। दुनिया ने पानी रोक दिया, खाना रोक दिया, हर चीज रोक दी, हाँ, लेकिन उनकी हिम्मत और हौसले में कमी नहीं आई। ये सिवाय ईमान के और क्या हो सकता है? और उनकी इन कुर्बानियों की बरकत से हमें अल्लाह की रहमत से बहुत यकीन है कि इंशाल्लाह ये नासूर हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। इस फरीजे की बरकतें 12 सदियों तक मुसलमान हुकूमतें इस फरीजे पे अमल करती रही और दुनिया में इज्जत पाती रही। दुनिया में अरूज मुसलमानों का था,
उसके बाद मुसलमानों ने कौमी सतह पे इस फरीजे को नजरअंदाज किया। तो आज इतने ममालिक हैं, इतने खजाने हैं, इतने वसाइल हैं, इतनी ताकतें हैं, लेकिन हुब्बु दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया गालिब आ चुकी है, अल्लाह से मुलाकात का शौक खत्म हो गया। फरीजा ही भूल गए कि इस्लाम का ये भी कोई फरीजा है। और दुश्मन मुसलमानों के इसी फरीजे से डरता है, नमाज से नहीं डरता। नमाज तो उनकी जेलों में भी पढ़ सकते हैं आप, उनके कैदखानों के अंदर भी नमाज पढ़ सकते हैं, इसी फरीजे से डरता है वो, इसी ईमान से डरता है। इसलिए बातिल की मेहनत होती है कि तमाम वो सरचश्मे और तमाम वो मराकिज जहां से ईमान की गिजा मिले, ईमान की ताकत जहां से मिले, जिन शख्सियात से मिले, जिन इदारों से मिले, जिन मराकिज से मिले, या तो उन्हें निशाना बना लो या उन्हें माशरे में बेअसर कर दो। उन्हें माशरे में बेअसर कर दो। उनको खत्म कर दो या उनको बेअसर कर दो। जहर है जब ईमान ही नहीं रहेगा, जिस पर अल्लाह का वादा है, वला तहिनू वला तहजनू, गम न करो, हिम्मत न हारो, व अंतुमुल आलून, गालिब तुम ही रहोगे, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान वाले। मुसलमानों की गलबी की जो वजह है ना, वो सिर्फ जहरी असबाब नहीं है। जहरी असबाब में मुसलमानों के मुकाबले में हमेशा बातिल के पास ज्यादा रहे, लेकिन मुसलमानों का वजन जिससे इसे गलबा मिला वो इसका ईमान है, वो अल्लाह के रास्ते में इस फरीजे की अदायगी है। ये मुसलमानों की गलबी की वजह। फिर अल्लाह की मदद के मुकाबले में किसी ताकत की क्या ताकत, किसी ताकत की फिर क्या ताकत। ईमान बड़ी चीज। तो मेरे अजीजों, इन हालात में हम ये तो कर सकते हैं कि तन्हाइयों में उठकर उनके लिए मदद और नुसरत की दुआएं तो कर सकते हैं। इतनी मदद तो सब कर सकते हैं भाई, और साथ साथ हर वक्त चलते फिरते हस्बी अल्लाह व नियमल वकील, हस्बी अल्लाह व नियमल वकील, हमारा अल्लाह हमें काफी है और वो बेहतरीन कारसाज़। हस्बी अल्लाह व नियमल वकील, वो अल्लाह हमारा बेहतरीन कारसाज। और तो कोई जहरी असबाब से आप वहां नहीं पहुंच सकते, लेकिन अल्लाह से तो ये इस अंदाज से उनकी मदद तो की जा सकती है। और साथ साथ अपनी जात के लिहाज से मेरे अजीजों, ईमान, ईमान की जिंदगी, इस पर अपनी जिंदगियां और अपने बच्चों की तरबियत करो, ताकि उनके अंदर ईमान के फराइज जिंदा रहें, ईमानी सिफात जिंदा रहें। वो माएं भी तो मुसलमान ही है ना, वो भी बच्चे भी तो मुसलमान ही है। तो जो जज्बात उनके हैं अल्लाह के घर के लिए, मस्जिद अक्सा के लिए, बैतुल मकदस के लिए, तो वो जज्बात, वो ईमान हमारा भी हो। वही ईमान होना चाहिए। एक सहाबी हुज़ूर अलैहि सलातो वसलाम की खिदमत में आए,
زید بن خیر رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے یا رسول اللہ, اللہ کے ہاں کوئی آدمی مقبول ہے اور غیر مقبول ہے, اس کی کوئی علامت ہے؟ اللہ کے ہاں یہ شخص مقبول ہے اور غیر مقبول ہے, مقبول الہی ہونا اور اللہ کے ہاں مقبول نہ ہونا, اس کی کوئی علامت ہے؟ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم صبح کس حال میں کرتے ہو؟ کہنے لگے یا رسول اللہ, اس حال میں صبح کرتا ہوں خیر سے, نیکی سے, اہل خیر سے, نیک لوگوں سے, محبت میرے دل میں ہوتی ہے. آپ نے پوچھا یار, آپ نے پوچھا صبح کیسے کرتے ہیں؟ کہا یا رسول اللہ, جب صبح کرتا ہوں تو خیر سے اور اہل خیر سے محبت میرے دل میں ہوتی ہے, نیکی سے اور نیک لوگوں سے محبت میرے دل میں ہوتی ہے, اور اس نیکی کو پانے کی پوری کوشش کرتا ہوں, نہیں کر پاتا تو غمگین ہوتا ہوں, نہیں کر پاتا تو غمگین ہوتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے, یہی علامت ہے اللہ کے ہاں مقبول ہونے کی, یہی علامت ہے اللہ کے ہاں مقبول ہونے کی. جب صبح اٹھتے ہو تو تمہارا جذبہ کیا ہے؟ نیکی سے محبت, نیک لوگوں سے محبت, خیر سے محبت, اہل خیر سے محبت, اور میرے بس میں ہو تو میں اسے پالوں, میری طاقت میں ہو تو میں اسے کر لوں, میری طاقت میں نہیں بس میں نہیں تو غمگون ہوتا ہوں, کاش کہ یہ سعادت مجھے بھی ملتی, کاش کہ یہ سعادت مجھے بھی ملتی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, یہی اللہ کے ہاں مقبول ہونے کی علامت ہے. تو میرے عزیزو, نیکی سے محبت ہونا, نیک لوگوں سے محبت ہو. جو دنیا میں آج نیکی پہ کھڑے ہیں ان سے دل میں محبت ہونا. اگر میں اس درجے کی نیکی نہیں کر سکتا تو منت تو ہو, کاش کہ یہ نیکی میں بھی کر لیتا. نیکی نہیں کر پا رہا, نیک لوگوں سے محبت ہو, اس لیے پیارے نبی فرمایا کرتے تھے, یہ دعا کیا کرو, اللہم انی اسلک حبک وحب من یحب, اللہ اپنی محبت دے دے اور جن سے آپ محبت کرتے ہیں ان کی محبت دے دے. سبحان اللہ, نیکی سے محبت, نیک لوگوں سے محبت, نیکی کرنے والوں سے محبت, اور میرے بس میں نہیں, میری طاقت میں نہیں, تمنا تو کر سکتا ہوں کہ اللہ یہ نیکی کی توفیق مجھے بھی دے. ایک آدمی اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے اور خوب خرچ کر رہا ہے, یہ دل میں کہتا ہے کہ کاش کہ میرے پاس بھی اتنا ہی مال ہوتا تو میں بھی یوں ہی خرچ کرتا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, کل قیامت میں اللہ نیکیوں کے لحاظ سے دونوں کو ایک ساتھ اٹھائے گا, کیونکہ اس کے اختیار میں نہیں ہے نا, لیکن دل میں سچا ہے کہ واقعی اس کے پاس ہوتا تو ایسا خرچ کرتا. تو میرے عزیزو, نیکی سے محبت, نیکوں سے محبت, اور اپنی سی کوشش, نہیں پا رہا, قدرت نہیں ہے تو اللہ رب العزت محروم نہیں کریں گے, اللہ کریم محروم نہیں کریں گے. تو دعائیں تو کر سکتے ہیں, اور یہ بھی دعائیں کریں اللہ ان قربانیوں کی برکت سے مسلمانوں کو ایک کر دے, مسلمان ایک دوسرے کے لیے دستے بازو بن جائیں, مسلمانوں میں اسلامی وحدت, اسلامی وحدت اکٹھی ایک قائم ہو جائے.
ये भी इस उम्मत पर अल्लाह का बड़ा इनाम होगा, बड़ा इनाम। हमारे बुजुर्ग है शेख उल इस्लाम साहब दामत बरकातहू फरमाने लगे, इनकी कुर्बानियों से ये तो हो गया, ये नतीजा तो अल्लाह ने इस उम्मत को दे दिया कि जो एक बड़ा वसी नजरिया रखते थे इसराइल को फैलाने का, वो मंसूबा तो चकनाचूर हो गया। क्योंकि उनका नजरिया तो ये था, उनकी जो मुकद्दस किताबों में है ये बात कि पूरी दुनिया के हुक्मरानों पर हुकूमत करनी और हिजाज मुकद्दस तक जाना, हरमैन शरीफ तक जाना, उनका तो नजरिया है कि हमें मदीना से निकाला गया, मदीना हमारा शहर। लेकिन वहां के मुसलमान चौकीदारी कर रहे थे, रास्ता बंद किया हुआ था, और आज तो उनकी ताकत का गुरूर भी खत्म कर दिया। तो मेरे अजीजों उनके लिए दुआएं हो, दुआएं हो, और ये हर वक्त चलते फिरते ये पढ़ता रहे, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, ये चलते फिरते पढ़ते, और खुद भी और अपने बच्चों की तरबियत भी, हाँ, ईमान के मुताबिक। हमारी सबसे बड़ी ताकत, हमारा सबसे बड़ा वजन, अल्लाह की मदद और नुसरत सेहतमंद ईमान के साथ, सेहतमंद ईमान के साथ। इन्ना लनंसुर रुसुलना वल्लदीन आमनु फिल हयातिद दुनिया, हम अपने रसूलों की भी मदद करते हैं, हम ईमान वालों की भी मदद करते हैं दुनिया में भी, दुनिया में अल्लाह मदद करता है। और जो ईमान वाले होते हैं उन्हें अल्लाह की मदद नजर आती है और उसकी नसरत नुसरत नजर आती है। तो दुनिया आज ये तमाशा देख रही है कि सारी हिफाजत के नक्शे, ताकत की सारी चीजें दौड़ रहे हैं आगे आगे, भाग रहे हैं, और ये निहत्ते थोड़ा सा सामान, ईमान की ताकत, शुजात और बहादुरी ऐसी, ये कहते हैं हमारी तो नाकामी है ही नहीं, अल्लाह की मदद और नुसरत आ गई, गालिब हो गए तब भी कामयाब, शहादत मिल गई वो तो हमारी आरजू, वो तो हमारी चाहत। और वो चाहत तो ऐसी है कि अल्लाह के नबी भी वो चाहत मांगा करते थे, सुभान, वो चाहत तो मुसलमानों की ऐसी है कि अल्लाह के नबी की भी वही चाहत थी। आप फरमाया करते थे वो दुआ उक्तल फी सबील अल्लाह, अल्लाह मेरी चाहत है कि मैं तेरे रास्ते में शहीद होऊं, सुम्मा उहया, फिर आप मुझे जिंदा करें, सुम्मा उक्तल, और फिर मैं शहीद हो जाऊं, सुम्मा उहया, और फिर आप मुझे जिंदा करें, सुम्मा उक्तल, और फिर मैं शहीद हो जाऊं, सुभान। यानी शहादत का ऐसा मीठा मजा है कि नबी फरमाया करते थे एक मर्तबा नहीं तीन मर्तबा। जबरदस्त दीन है हमारा मेरे अजीजों, जिसमें बुजदिली नहीं है, जिसमें शुजात है, जिसमें हौसला है, जिसमें मुसलमानों के लिए गुलामी नहीं है, ईमान वालों के लिए गलबे का ऐलान है। लेकिन आज जो हम गुलाबी की जंजीरों में जकड़ी हुई हैं, वो हमारी अपनी नादानी है, अपनी हमाकतें हैं, ये सब ईमान से दूरी का नतीजा है, ये उसकी वजह से। वरना हमारा दीन तो दुनिया में गालिब होने के लिए आया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और ऐलान फरमाया, वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु वलद्दीन कुल्लिह, अल्लाह ने मुझे ऐसे दीन के साथ भेजा है जो दुनिया भर पे गालिब आ जाए, वलौ करिहल मुशरिकून, अगरचे ये बात मुशरिकों को नागवार गुजरे, वलौ करिहल काफिरून, अगरचे काफिरों को ये बात नागवार गुजरे, लेकिन अल्लाह ने हमें दीन ऐसे ही दिया।
इस दीन के साथ अल्लाह की मदद है। तो मेरे अजीजो, हमारे पास तो अल्लाह का कलाम है, कुरान मजीद, और बड़े हालात बताता है, बड़ी रहनुमाई करता है। जब अहजाब का मौका था और मुसलमानों की एक छोटी सी रियासत थी मदीना की, और पूरी दुनिया इकट्ठी होके आ गई। अहजाब कहते हैं मुख्तलिफ जमातें, सब काफिर इकट्ठे हो गए आ गए इस रियासत को खत्म करने के लिए। कुरान में इस नाम से सूरत भी है, सूरह अहजाब, और इसका एक नाम और भी है ग़ज़वा खंदक, के मुसलमानों ने वहां खंदकें खोदी। जंगी तदबीर एक ये भी थी, हज़रत सुलेमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला ने मशवरा दिया, ए अल्लाह के रसूल खंदकें खोदे, सारा दुनिया कुफर अपनी पूरी ताकत के साथ आ रहा है, खंदकें खोदी जा रही है, और इस खंदक खोदने में अल्लाह के नबी खुद भी शरीक है। एक चट्टान आई जो किसी से नहीं टूट रही थी, अल्लाह के नबी आए और आपने उस चट्टान पे जब इसे कहें कि मारा, तो उसके अंदर से चंगारियां निकली। कहा मुझे इस रोशनी में यमन के महल्लात नजर आ रहे हैं, तुम फातह बन के जाओगे। तो ये बात जब मुनाफिकीन को पता लगी, कहा इन्हें देखो, जान के लाले पड़ी हुई हैं, कजाए हाजत के लिए बाहर नहीं जा सकते, और ख्वाब देख रहे हैं यमन को फतह करने का, वहां के महल्लात को फातह बनने की बातें कर रहे हैं। लेकिन उन्हें क्या पता, नबी तो वो कहता है जो उन्हें अल्लाह बताता। कुफर आ गया ताकत के साथ, लेकिन जब सारी दुनिया कुफर आ गया तो कुरान ने उसका एक नक्शा खींचा। इज जाओकुम मिन फौकिकुम व मिन असफल मिनकुम व इज ज़ागतिल अबसार, मुसलमानों की आंखें खुली की खुली रही, व बलगतिल कुलूबुल हनाजिर, कलेजा मुंह को आने लगा, ऐसी हालत हो गई। वह तज़ुन्नूना बिल्लाहि ज़ुनूना, तुम अल्लाह के बारे में अजीब अजीब ख्याल करने लगे, कब आएगी अल्लाह की मदद, कब होगा। अल्लाह करीम कह रहे हैं हुनालिका इब्तुलिया अल्मुमिनून व ज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा, वहां ईमान वालों को खूब हिलाया गया। हाँ भाई, जब सारे मदद के नक्शे खत्म हो जाते हैं तो फिर अल्लाह की मदद आती है। खूब हिलाया गया, ज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा। अच्छा, जब मुसलमानों पे इस किस्म के हालात आते हैं ना, तो मुनाफिक बिलों से निकलते हैं मेंढकों की तरह, तबसरे करते हैं, तज़िये करते हैं। वहां भी ऐसा ही हुआ, कहने लगे किसने कहा था इतनी बड़ी ताकत को चैलेंज करने का, किसने कहा था इतनी बड़ी ताकत को चैलेंज करने का, तुम धोखे में पड़े हुई हो, तुम्हें तुम्हारे दीन ने धोखा दिया है कि अल्लाह की मदद और नुसरत आएगी, तुम्हारे दीन ने तुम्हें धोखा दिया है। وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا, सब धोखा है। मुनाफिक कहने लगे ईमान वालों का हाल क्या होगा। فَرَمَا وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ, जब मुसलमानों ने ये कुफर के सारे नक्शे देखे ना, मुकाबले पे आ रहे हैं, कहा قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله, ये अल्लाह का वादा सच्चा है, जब तुम हक पे होगे कुफर इकट्ठा हो गए तुम्हारा मुकाबला करेगा। وصدق الله ورسوله, रसूल ने भी सच कहा है। وما زادهم الا ايمانا وتسليما, मुसलमानों का ईमान और बढ़ गया। आम आदमी के लिए, आम आदमी के लिए, आम आदमी तो कुरान नहीं पढ़ता ना, कुरान की गहराई तक नहीं जा पहुंचता, हदीस भी नहीं समझ सकता। आम आदमी के लिए इस फितने के जमाने में हक समझने का आसान रास्ता क्या है, आम आदमी के लिए हक समझने के लिए आसान रास्ता क्या है। फरमाया ये देखो कि दुनिया कुफर और बातिल के तोपों का निशाना किस तरफ है,
हक वही है। दुनिया कुफर और बातिल का निशाना किन लोगों की तरफ है, समझो हक वही है। जहां बातिल की तोपे हैं, जो बातिल के निशाने पे हैं, हाँ समझो हक वही है। तो ईमान और बढ़ गया। तो मेरे अजीजो, इस्लामी तारीख में ऐसे वाकयात तो आते रहे, लेकिन जो ईमान वाले अपने ईमान के तकाजे पर खड़े हो गए और अल्लाह की खातिर अल्लाह की मदद और नुसरत के सहारे अल्लाह का हुक्म पूरा करने के लिए खड़े हो गए, अल्लाह ताला ने भी उनको बेयारो मददगार नहीं छोड़ा। अल्लाह ताला ने भी उनको बेयारो मददगार नहीं छोड़ा। पूरी इस्लामी तारीख इससे भरी हुई है। हाँ, वो लड़े अल्लाह के लिए और माशाअल्लाह वहां के मुसलमान अल्लाह के इस फरीजे को सही तौर पे अदा कर रहे। बच्चों पे जुल्म नहीं कर रहे, औरतों पे जुल्म नहीं कर रहे, कैदियों पे जुल्म नहीं कर रहे। यही हमारा दीन कहता है, यही हमारा मजहब कहता है। लेकिन बातिल के पास चूंकि इंसानियत ही नहीं है, वहां तो दरिंदगी है। आज तक हम सुनते थे मगरब के पास बड़े इंसानी हकूक हैं, औरतों के हकूक हैं, बच्चों के हकूक हैं, इंसानों के हकूक के बड़े अलमबरदार हैं। आज उनका निकाब भी हट गया, पता लगा पीछे कितनी दरिंदगी है, आज अंदाजा हो गया। तो मेरे अजीजों, उनकी कुर्बानियों की बरकत से अगर आज हमें ईमान का सही रास्ता मिल जाए और हमें ईमान की सही ताकत का अंदाजा हो जाए और हमें ये यकीन हो जाए कि अहले ईमान के साथ हमेशा अल्लाह की मदद और नुसरत होती है, तो ये सब उनके ईमान की कुर्बानियों के सम्राट। तो अल्लाह की तरफ रुजू हो, तन्हाइयों में गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआएं करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी ये कुर्बानियां जो बैतुल मक़दस की खातिर हैं, क़िबले अव्वल की खातिर हैं और अल्लाह को राजी करने के लिए हैं, अल्लाह उन कुर्बानियों को कबूल फरमाए और वहां के मुसलमानों की अल्लाह अपनी शान से, अपनी कुदरत से मदद और नुसरत की शक्लें पैदा फरमाए और हम इस आजमाइश के घड़ी में अपनी जिंदगियों को गुनाहों से पाक करके, अपने घरों को गुनाहों से पाक करके, अपनी तकरीबात को गुनाहों से पाक करके हर वक्त अल्लाह की तरफ रुजू करें, हर वक्त अल्लाह की तरफ रुजू करें। हम कम से कम इस दर्जे की तो उनकी मदद कर सकते हैं, अल्लाह ताला से रुजू करें। ये कितनी बुरी बात है कि वहां हमारे बच्चे, हमारी बच्चियां, हमारी बहनें कुर्बानियां दे रही, तकलीफ में है और यहां मुसलमान गफलत और गुनाहों में हो और उसको उसका एहसास ही ना हो। अल्लाह के नबी फरमाया करते थे, अल-मुमिनून करजुल वाहिद, ईमान वाले तो सारे के सारे एक जिस्म की मानिंद हैं, एक जिस्म की मानिंद। इनिश्तका आइनू इश्तका कुंद, अगर उसकी आंख में तकलीफ हुई तो पूरा जिस्म तकलीफ महसूस कर। इनिश्तका रासू इश्तका कुल, अगर उसके सर में दर्द है पूरा जिस्म उसका दर्द महसूस कर। तो दुनिया भर का वो मुसलमान तो मेरे जिस्म का हिस्सा है ना, और उस दर्द का एहसास करना ये अलामत है कि इसमें ईमान की रूह मौजूद है। उस दर्द का एहसास करना, उस तकलीफ को महसूस करना, उनके लिए फिक्रमंद और उनके लिए अल्लाह से गिड़गिड़ा के दुआएं करना, ये अलामत है कि इसमें ईमान की रूह मौजूद है। अगर इन हालात में भी हम गफलत में रहे, गुनाहों में रहे और कोई फिक्र ही नहीं, उदू अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, इन्हें कह दो तुम्हारा मेरी उम्मत से कोई ताल्लुक नहीं। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ऐसे लोगों के बारे में फरमाया करते थे, इन्हें कह दो तुम्हारा मेरी उम्मत से कोई ताल्लुक नहीं।
तो ये तो मेरे अजीजों कम अज कम दर्जा है। इस दर्जे पर तो हम आए और उनके लिए दुआएं और उनके लिए अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना और अपनी जिंदगी को गफलत से दूर करना, गफलत से दूर करना। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको भाई इसकी तौफीक नसीब फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم المشركين فانصرنا على القوم المنافقين يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر إخواننا في غزة وفي فلسطين اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا أرحم الراحمين ہماری بھائیوں کی مدد فرما نصرت فرما وہاں کے بچوں کی بچیوں کی بہنوں کی بھائیوں کی اپنی قدرت سے اپنے شایع نشان اے مولا حفاظت کی شکلیں پیدا فرما ان کی ضرورتیں پورا کرنے کی شکلیں پیدا فرما ان کے لیے عافیت کی شکلیں پیدا فرما اپنے راستے میں ان کی مدد اور نصرت فرما انہیں کامیابی نصیب فرما ان کے مد مقابل جو درندہ اور جو دشمن اور ظالم ہیں اے اللہ تو ان کی اپنی قدرت سے پکڑ فرما اے اللہ ان کی طاقت کو نیست و نابود فرما اے اللہ ان کی طاقت کو پاش پاش فرما اے اللہ ان کی اجتماعیت کو ختم فرما اے اللہ ان کے دلوں میں روح پیدا فرما اے مولا ان کے دلوں میں روح پیدا فرما اے مولا کریم اپنے فضل سے اپنی قدرت سے یعنی ایمان کی اور ان کے قربانیوں کی لاج رکھ کر اے مولا دنیا والوں کو اپنی مدد اور نصرت کے نقشے دکھا اپنی قدرت کے نقشے دکھا اے مولا کریم ان کے قربانیوں کی برکت سے ان کی شہادتوں کی برکت سے مسلمانوں میں ایمان کی تازگی نصیب فرما اپنی ذات پہ کامل یقین نصیب فرما اپنی ذات پہ کامل بھروسہ نصیب فرما اپنے وعدوں پہ صحیح یقین نصیب فرما اور مسلمانوں میں اسلامی وحدت پیدا فرما اسلامی اتحاد پیدا فرما اے مولا کریم وطنیت قومیت لسانیت اور جتنے نفرتوں کی شکلیں ہیں مسلمانوں کے فتنوں سے محفوظ فرما اسلامی برادری زندہ کرنے کی توفیق نصیب فرما اسلامی اخوت زندہ کرنے کی توفیق عطا فرما حمیت اسلامی نصیب فرما غیرت ایمانی نصیب فرما ہمیں ایمان اسلام کی تقاضہ پورا کرنے کی ہمت اور توفیق نصیب فرما یا ارحم الراحمین اپنے فضل سے اپنے کرم سے پوری امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما یا ارحم الراحمین اہل اسلام میں ایمان ہدایت کی فضاؤں کو عام فرما مسلمانوں کو فتنوں سے محفوظ فرما افتراق سے محفوظ فرما انتشار سے محفوظ فرما دنیا پرستی سے محفوظ فرما اپنی ملاقات کا شوق نصیب فرما یا ارحم الراحمین جیسا جینا آپ کو پسند ہے ویسے ہمیں نصیب فرما جیسے دنیا سے جانا آپ کو پسند ہے اے اللہ ویسے ہمیں موت نصیب فرما یا ارحم الراحمین
तमाम हादरीन हादिरात सामईन सामियात की सभी की जायज़ हाजात को पूरा फरमा, मुश्किलात को आसान फरमा, परेशानियों को ख़त्म फरमा, बुरी ज़िंदगी से, बुरी मौत से, बुरे हालात से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन अपने फ़ज़ल से हमेशा हलाल अता फरमा, बरकत वाला अता फरमा, शरीरों से महफूज फरमा, ज़ालिमों से महफूज फरमा, हासिदों से हिफाजत फरमा, नेकी से मोहब्बत नसीब फरमा, नेकों से मोहब्बत नसीब फरमा, हमारी औलादों को भी ए मौला नेकी से मुनासबत नसीब फरमा, अहले खैर की अजमत और मोहब्बत अता फरमा, बुरी सोहबत से बुरे माहौलों से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन हमारे मुल्क को सलामती अता फरमा, यहाँ ईमान हिदायत की फिजाओं को आम फरमा, नेकी की खैर की तामीर की कुव्वतों को गलबा नसीब फरमा, तखरीब की और बेहयाई की और बेदीनी की ताकतों को नेस्तो नाबूद फरमा। या अरहमर राहिमीन अपने फ़ज़ल से सारे अहले इस्लाम को नेक और सालेह की आदत नसीब फरमा, बेदीनों से जो हला से इस उम्मत को निजात नसीब फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका।